दुनिया के 3 सबसे खतरनाक जंगल जहां जाना अपनी मौत को दावत देना है। नंबर 1, कॉन्गो फॉरेस्ट। ये जंगल दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जंगल होने के साथ साथ खतरनाक और डरावना भी है। कहा जाता है कि इस जंगल में ऐसे भी कीड़े होते हैं जो अगर काट ले तो उसे पल भर में मौत के नींद सुला सकता है। नंबर 2, सुंदरवन फॉरेस्ट। ये जंगल देखने में जितना खूबसूरत लगता है उतना ही खतरनाक है। ये जंगल करीब 10,000 किलो स्क्वायर में फैला हुआ है। इस जंगल में अजीबो गरीब पंछी, कीड़े मकोड़े पाए जाते हैं। नंबर 3, अमेज़न रेन फॉरेस्ट। ये जंगल दुनिया का सबसे बड़ा और खतरनाक जंगल है। कहा जाता है कि अगर इस जंगल में कोई रास्ता भटक जाए तो इसका वापस आना नामुमकिन है। इसी तरह के रहस्यमय फैक्ट्स के लिए